आजकल गार्डनिंग में कोकोपीट का इस्तेमाल बहुत आम है फिर चाहे आप इसका उपयोग किचन गार्डनिंग में करते हो कंटेनर गार्डनिंग में करते हो या आप हाइड्रोफोनिक्स में करते हो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कोकोपीट को सही तरीके से कैसे इस्तेमाल करना चाहिए ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा चलिए मैं आपको बताऊंगा ही कि कोकोपीट का सही तरीके से इस्तेमाल कैसे करना है इससे पहले मैं चाहूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की गार्डनिंग टिप्स गार्डनिंग आइडियाज शेयर करे जाते हैं सब्सक्राइब करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पर जाए और इस लिंक को क्लिक करें तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा और साथ ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है इसलिए आप बेझिझक होकर सब्सक्राइब कीजिए फिर जब भी कोई नया वीडियो चैनल पे पोस्ट होगा तो वो आपको सीधे मिल जाएगा और फ्री में मिल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं हम जो कोकोपीट बाजार से या गार्डनिंग स्टोर से खरीद के लाते हैं वो या तो आपको ब्रिक फॉर्म में मिलता है या उसकी डस्ट भी मिलती है लेकिन उस कोकोपीट पे कुछ ऐसे फंगस या बैक्टीरिया या मिट्टी रहती है जो कि आपको पौधों को नुकसान पहुंचा सकती है इसलिए उसको स्टेलाइज करना बहुत जरूरी है ताकि जब भी हम कोकोपीट का इस्तेमाल अपनी गार्डनिंग में करें तो इससे आपके पौधों को नुकसान न हो कोकोपीट को ट्रीट करना इसलिए जरूरी है क्योंकि कोकोपीट कोकोनट से बनता है और जो कोकोनट है वो ज्यादातर कोस्टल एरिया में ही उगाए जाते हैं इस कारण से उसमें सॉल्ट कंटेंट आ जाते हैं उसको हैंडलिंग और स्टोर करने में कई इम्प्यूरिटीज भी कोकोपीज में आ जाती है और यहाँ पर एक बात और मैं जोड़ना चाहूंगा कि जब भी एक आपका पौधा कंप्लीट हो या एक फसल कंप्लीट हो तो इसको हमें दोबारा से फिर स्टेलाइज करना जरूरी हो जाता है क्योंकि उसके उसमें कुछ तो ऐसे जम्स या फंगस पैदा हो जाती हैं इसलिए जब आप उसका दोबारा इस्तेमाल करेंगे अन्य पौधों में तब भी आप इसका इसको न्यूट्रलाइज या स्टेरलाइज जरूर कीजिए चलिए तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कोकोपीट को हमें किस तरह से स्टेडलाइज करना है और फिर हम इसका उपयोग गार्डनिंग में बड़ी आसानी से कर सकते हैं और ये स्टेडलाइज करने वाला तरीका बहुत ही आसान है मैं कर सकता हूँ तो इसे आप भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं ये कोकोपीट ऑलरेडी एक कोकोपीट ब्रिक में से मैश करा हुआ है और जैसा मैं आपको वीडियो में पहले बता रहा था कि इस कोकोपीट को स्टेरलाइज या न्यूट्रलाइज करना क्यों जरूरी है क्योंकि इसमें कई ऐसे हार्मफुल बैक्टीरिया और फंगस होती हैं जो आपके पौधे को नुकसान पहुंचा सकती हैं तो अब मैं आपको बताऊंगा कैसे स्टेलाइज करना है ताकि ये आपके गमलों या आप जहां भी इसका इस्तेमाल कर रहे हैं वहां पर इसका अच्छी तरह से और सही उपयोग आप कर सकें कोकोपीट को, को, को स्टेरेलाइज या न्यूट्रलाइज करने के लिए हम हाइड्रोजन पेरोक्साइड का इस्तेमाल करेंगे और हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी वो जो फूड ग्रेड हो 35 फाइव परसेंट फूड ग्रेड हो तो उसका आप 5 एम हाइड्रोजन पेरोक्साइड का हमें इस्तेमाल करना है एक लीटर पानी के साथ 5 एम हाइड्रोजन पेरोक्साइड को हम एक लीटर पानी में डाल देंगे और इस उस मिक्सचर में इस कोकोपीट को भिगा देंगे और ऐसा कम से कम हमें चार घंटे इसको भिगाए हुए रखना है और बेहतर रहेगा कि आप इसे रात भर भिगा के रख दें तो और अच्छी बात है फिर उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से रिंस कर लेंगे या धो लेंगे और फिर सुखाने के बाद हम इसका इस्तेमाल अपने गमलों में कर सकते हैं और एक तरीका और है जिससे अगर आपके पास हाइड्रोजन परोक्साइड नहीं हो तो आप फ्लोरिंग बीज का इसको स्टर्लाइज करने के लिए कोकोपीट को इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए आपको एक किलो क्लोरीन बीज को पाँच लीटर पानी में मिलाना है और फिर इस कोकोपीट को हम उसमें भिगा देंगे और कम से कम चार घंटे रखने के बाद उसको हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे तब तक जब तक उसे वॉश करेंगे तब तक उसकी जो क्लोरीन की है उसमें जो स्मेल आती है वो ख़त्म ना हो जाए पर कई गार्डनर बोलते हैं कि इससे पौधों को नुकसान होता है तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो पौधे हैं वो जो मामूली सी जो ट्रेस बच जाती है बीच की उसको उसमें सरवाइव कर जाते हैं और बेहतर ये रहेगा कि आपको कोपीट को स्टरलाइज करने के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड का ही इस्तेमाल करें तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको हाइड्रोजन पेरोक्साइड को इसमें घोलना है पानी में और फिर इसको कैसे सुखाना है आइए देखते हैं तो मैं इस कोकोपीट को आप एक पकेट में ले लूंगा और फिर इसमें करीब एक लीटर पानी मिलाने के बाद जो हाइड्रोजन है परसेंट उसको मैं इसमें मिक्स कर दूंगा पांच एम एल तो ये, तो ये करीब मैंने इसमें एक लीटर पानी मिला दिया है और अब मैं इसके करीब पांच एम एल करीब जब इसके ढक्कन होंगे उसको मैं इसमें डाल देता हूँ ध्यान रखिएगा जब आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड का यूज करें इसको कोकोपीट को स्टेडलाइज करने में तो फूड ग्रेड थर्टी फाइव परसेंट हाइड्रोजन पेरोक्साइड ही इस कोकोपीट को स्टेड करने में प्रयोग करें तो अब जैसे मैं आपको क्लोज़अप में बताता हूँ इसको मैंने इसको डुबा दिया है अब ये कोकोपीट और पानी और हाइड्रोजन पेरोक्साइड का जो सॉल्यूशन है ये कम से कम चार घंटे हमें इसको ऐसे ही रखना है और बेहतर रहेगा कि आप इसको रात भर के लिए रख दीजिए के के बाद ही दोबारा इसको इसको करूंगा तो भिगाए हुए करीब अब चार घंटे से ज्यादा हो गया है और आप देखिए जैसे तो इसको आप एक चीज का ध्यान रखिए इसको आपको तीन बार वॉश करना है पहली बार हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ और दूसरी बार प्लेन वाटर से इसको सुखाने के पहले आप अच्छी तरह पानी से इसको रिंस करिए ताकि इसमें कोई भी जो इम्यूरिटी है वो अच्छी तरह से साफ हो जाए और जब ये इसको फिर किसी एक छन्नी से इसको आप फिल्टर कर लीजिए और फिल्टर करने के बाद आप इसको सुखा दीजिए और फिर ये सूखने के बाद हम इसका उपयोग अपनी गार्डनिंग में कर सकते हैं आपको इस कोकोपीट को तीन बार धोना है पहली बार हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ उसके बाद आपको चार घंटे रखना है फिर आप इसको दो बार और धोइए उसके बाद आपको सुखा के रख दीजिए फिर ये आपके गार्डनिंग परपज के लिए कोकोपीट तैयार हो जाएगा तो ये तीन बार धोने के बाद अभी काफी हद तक जैसे आप देख रहे हैं ये जो कोकोपीट था वो लगभग सूख गया है और जब ये पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगा फिर हम इसका उपयोग अपने कंटेनर या आपको जहाँ भी इसका इस्तेमाल करना है वहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि पहली बार मैंने इसको हाइड्रोजन पेरोक्साइड से धोया धोया था और उसके बाद दो बार और इसको मैंने पानी से वॉश कराया है उसके बाद मैंने इसको सुखाया है तो ऐसा करने के से में जो जम रहते हैं स्टेलाइज करने से वो ख़त्म हो जाते हैं और जो अन्य दस पार्टिकल रहते हैं वो दो बार वॉश करने से धुल जाते हैं तो अब ये पूरी तरीके से स्टेराइज है और आप इनका इस कोकोपीट का प्रयोग आप अपने कंटेनर में आसानी से कर सकते हैं मार्केट में या गार्डनिंग स्टोर से मिलने वाला कोकोपीट एक्चुअली वाश्ड नहीं होता या धुला हुआ नहीं रहता है कई मैन्युफैक्चर वास्ट कोकोपीट को बेचते भी हैं। लेकिन वो केमिकली या फंगल उस ट्रीटमेंट उसमें नहीं रहता है अगर आ, कोई मार्केट में ऐसा मिलता हो वाश या धुला हुआ कोकोपीट तो वो कम से कम तीन बार धुला हुआ कोकोपीट होना चाहिए और फिर भी हम अपनी संतुष्टि के लिए इसको धोएंगे भी और साथ में इसमें जो फंगस या अन्य हार्मफुल बैक्टीरिया हैं उसको खत्म करने के लिए हम इसको हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ ट्रीट भी करेंगे तो इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि भाई आप मार्केट से वास्ट वाला कोकोपीट लें और हमें इसका फंगल और बैक्टीरियल ट्रीटमेंट करने के बाद यूज करना चाहिए तो को इस्तेमाल करने वाला वीडियो आप अन्य गार्डनिंग करने वालों से जरूर शेयर कीजिएगा और साथ ही आप इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की गार्डनिंग टिप्स शेयर करी जाती है और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है जब भी कोई नई टिप इस चैनल पर पोस्ट होगी तो वो आपको सीधे मिल जाएगी तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ तब तक आप अपने घर पर गार्डनिंग का मजा लेते रहिए